फाईल येथील संगमनगरमधील नागरिकांना भोगाव्या लागत आहेत नरकयातना संगमनगर येथील फाईल अकोला येथे मागील सत्तावीस वर्षापासून कायम रहिवासी आहेत संगमनगर फाईल सैफुला चौकाचा आजपर्यंत रस्ते बांधकाम करण्यात आलेले नाहीत तर सदर परिसरातील नागरिकांनी बरेच वेळा त्यांच्या स्वखर्चाने रस्त्यावर मुरून टाकला आहे तसेच आजूबाजूचे दाट झाडे झुडपही व नाला असल्यामुळे विषारी सापांचे प्रमाण खूप मोठ्या प्रमाणात आहे तर पावसाळ्याचे दिवस असल्यामुळे येथील नागरिकांना मोठा नरक यातना भोगाव्या लागत आहे तसेच अडचणीचा सामनाही करावा लागत आहे या याबाबतचे निवेदन मनपा आयुक्त यांनी दिलेले आहे मेरा मोहम्मद मुहिब है हम सैफुल्ला चौक अकोट से आए हुए हैं हमारे तरफ रस्ते की बहुत परेशानी है पानीपुरा पूरा नदी की तरह बह रहा को आने जाने के लिए जगह नहीं है वहां पे किसी मेडिकल इमरजेंसी में भी गाड़ी वहाँ तक पहुंच नहीं पाती हमारी ये दरखास्त है कि हमारे जल्द से जल्द रास्ता वगैरह बना के जिस तरह से वोटिंग वाले वोटिंग के टाइम पे हमारे घरों पे आते हैं वोटिंग वगैरह मांगते हैं उसके बाद में कभी पांच साल तक दिखते भी नहीं पलट गई वही चीज को हम आज दोहराने के लिए आए हुए कि भाई तुम से वहां पे आते हो तो आके देखो हमारे गली हमारे रास्ते कैसे हो गए ना किसी को आने के लिए रास्ता है ना किसी को जानने के लिए रास्ता है वाटरों में इतना पानी वहां से बह रहा क्योंकि तो हमारी बाईस सात आठ साल से अभी तक तो वहाँ पे किसने आके देखा भी नहीं हमने जितने भी रास्ता बनाया हमारे पैसे से बनाया हमने हमारे स्ट्रीट लाइट वगैरह खुद होकर लगाया लेकिन हमको महानगर पालिका की तरफ से नगर सेवकों की तरफ से कोई सपोर्ट नहीं मिला हमारी ये दरखास्त है तो बस हमको थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलता है हमारा रास्ता वगैरह सब अच्छे से बना दिया जाए महानगर पालिका से हमको मैसेज आते हैं टैक्स वाले हमारे गलियों में चकरे मारते क्या टैक्स भरो टैक्स बराबर टाइमिंग पे भरो प्याज लगा के टैक्स लेते हमारे से बराबर है लेकिन उसकी जरूरत प्रोवाइड नहीं करते टैक्स के लिए तो बराबर आके हमको तो मैसेज आते हैं घरों पे जाते लेकिन तो तो नालियों के मामले में रास्ते के मामले में कोई इसके ऊपर आके पूछता नहीं कि तुमको क्या परेशानी है क्या प्रॉब्लम है ये सब चीजें कोई नहीं पूछता सिर्फ इतना पूछता कि आपने टैक्स भरे गया उसके ऊपर चक्री पैज लगा के लेते लेकिन हमारा जो एक्चुअल मसला है वो सॉल्व करके नहीं लेते बराबर है टैक्स नहीं हुई रोड का भी टैक्स लगाते हैं नल का भी टैक्स लगाते इलेक्ट्रिक खंबों का भी टैक्स लगाते साफ सफाई का भी टैक्स लगाते लेकिन आज तक छह साल में सात साल में एक बार भी वहाँ साफ सफाई नहीं हुई ना फिर दवाई का फवारी मारने गई ना कुछ रास्ते प्रॉपर किए गए ना लाइट भी स्ट्रीट लाइट भी बनाई गई कुछ नहीं देखा गया बस पैसे के, के लिए आते प्रॉपर मांगने के लिए जब टैक्स भरो तुम्हारा इतना टैक्स है और चक्री का लगाते उसके ऊपर और अभी तो हमारी फरियाद सुनने वाला कोई हो भी नहीं आप ना कोई नगर सेवक है ना कोई अच्छा इंसान है कि जिसको हमारी फरियाद आके सुना सकेगा भाई देखो हम किस परेशानी से रह रहे किस परेशानी से आ रहे जा रहे कौन सी परिस्थिति में हम जी रहे कोई देखने वाले नहीं इसलिए हमारे आज हम गुहार लेके खुद महानगर पालिका के क्या है क्या भाई हमारा जो तो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करके दे दो पिछले साल भी हमने ये सेम एप्लीकेशन दिए थे उसके ऊपर कोई निकाल नहीं हुआ कोई देखने के लिए नहीं आया